ये बुली है। ये बुली है? कौन सा बुली है? ये पंजाब वाला। पंजाब वाला बुली है। अच्छा अच्छा 70,000 के। कितने साल के? 1.5 साल। 1.5 साल के। अच्छा तो ये देखिए अभी बहुत ज़्यादा शौक कर रहे हैं तो हमने बुली पंजाबी बुली 70,000 का। तो उसका जो हाइट कितना है इसकी? दोनों का 30। अच्छा तो देखिए तो अगर हमारे व्यूअर्स आपसे अगर परचेस करने की कोशिश की तो आप उसके साथ कमी बेशी के बारे में बताएं। वो 80 है, दोनों नर है। दोनों नर है। अच्छा कितने साल के दोनों? ये दोनों। अच्छा ये टाइम भाई कौन सी है? ये 80 है, एक वो है ब्लू है, दोनों एक ब्राउन है ब्लैक। अच्छा तो गाइस ये देखिए कि 80 के दोनों मेल है। जी दोनों मेल है। अच्छा तो कितने एज है इनका? ये दोनों साल एक साल के। एक साल के। अच्छा कितने प्राइस है एक के? ये ब्राउन वाले 70,000 के, वो 40,000 के। अच्छा तो ये दोनों ओल्ड एज में है ना? जी ओल्ड एज। अच्छा एक 70,000 के। जी ये ब्राउन वाले 70,000 के, वो 40,000। वो 40,000 के। तो गाइस ये देखिए तो इनकी वैक्सीनेशन हुई है? जी अभी। अच्छा तो गाइस ये देखिए दोनों 1 साल के दोनों मेल है। एक साल के देखिए तो इनकी जो ब्लैक वाले उसका जो प्राइस है 40,000 है और जो ब्राउन वाला है उसका है 70,000 रुपये। तो गाइस ये देखिए तो मैंने आपको 80 का भी शौक करवाया और कुची का भी शौक करवाया और बुली का भी शौक करवाया। अभी खैर भाई हमें हमारे व्यूअर्स कभी कौन सा शौक करवाएंगे? देखो शिफर देखो, बच्चे हैं 3 मंथ के। अच्छा कितने मंथ के? ये 3 मंथ के है। 3 मंथ। अच्छा जर्मन शेफर्ड है। अच्छा कौन से लोग ये बेल्जियम शेफर्ड है, डबल कोट है। अच्छा बेल्जियम शेफर्ड है डबल कोट। अच्छा कितने है इसका ये तो गाइस ये देखिए एक बेल्जियम शेफर्ड का एक पपी है। देखिए जो 3 मंथ्स के तो आप देखिए तो बहुत ही प्यारा पपी है। और गाइस इन पपीज़ की भी अलग अलग प्राइसेस होती है तो आप सबसे पहले इस पपी का शौक करें। तो गाइस ये देखिए बहुत ही प्यारा पपी है। और गाइस शौक के लिए आपको इस तरह के पपीज़ और बड़े डॉग्स भी आपको मिल जाएंगे अगर आप जो मतलब कारोबार करेंगे तो आपको। तो गाइस ये देखिए ये डॉग्स के बेबीज़ है, 2 बेबीज़ है। आप देखिए कि माशाल्लाह से बहुत ही प्यारे हैं। और गाइस नस्ल के बारे में मुझे नहीं पता, अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख देना। और गाइस बेबीज़ की भी मुख्तलिफ प्राइसेस होती है। तो गाइस ये देखिए हर बेबी के अलग मुख्तलिफ प्राइसेस होती है और नस्ल के हिसाब से भी इनके बहुत फ़र्क है। तो गाइस ये देखिए तो गाइस बहुत ही प्यारे पपीज़ और गाइस ये होंगे कई एक मंथ के। तो गाइस ये देखिए कि यहाँ पर एक ब्लैक कैट है। आप देखिए कि माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा है। तो गाइस अभी इस वक्त सारे कैट्स आराम कर रहे हैं। तो गाइस ये देखिए वाइट पर्शियन कैट है। आप देखिए कि माशाल्लाह से कितना प्यारा है। तो गाइस इनकी भी मुख्तलिफ प्राइसेस होती है। और गाइस ये देखिए कि माशाल्लाह से कितने प्यारा बिल्ली है। देखिए कि माशाल्लाह से और वाइट एंड ब्लैक के कंट्रास्ट में आप देखिए कि माशाल्लाह से कितना प्यारा है। और गाइस ये देखिए कि गोल्डन कलर की बिल्ली है। आप देखिए गोल्डन आइज में आप देखिए माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा है और लॉन्ग टेल में और कोट ट्रिपल कोट में। तो गाइस ये देखिए तो गाइस यहाँ पर ये 5 मौजूद
वीडियो आप देखें कि इसका आप शौक करें। तो गाइस ये भी हंटिंग बर्ड है, बहुत लोग इनको हंटिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो गाइस ये देखें, तो गाइस इनकी भी मुख्तलिफ प्राइसेस होती है। तो गाइस मैंने आज आपको संडे सरियाब बर्ड मार्केट की मैंने आपको न्यू अपडेट दी। आपने देखा कि यहाँ पर पंजाबी कुली भी था और खुशी थे, एसीज थे और जर्मन शेफर्ड के बहुत सारे यहाँ पर अलग अलग नस्ल के डॉग्स थे और मैंने आपको उन सब की प्राइसेस बताए और मैंने आपको उनके बारे में बहुत वो दिए। तो गाइस मैं यही उम्मीद रखी है कि मैं आपके साथ अच्छे से अच्छा वीडियो शेयर करूँ और आपका भी एक कम है कि आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। तो गाइस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। आज के लिए मुझे इजाज़त, तब तक